ब्लू स्टार का विंडो इसी दोस्तों, इसमें एरर क्या आ रहा है, E2 एरर आ रहा है इसमें, ये देखना E2 एरर आ रहा है, कुछ नहीं चक्कर है, ये कॉइल सेंसर जो यहाँ पे लगा होता है ये आपने चेंज कर देना है। ये देखो दोस्तों E2 एरर आ रहा है। अगर मैं इसके कॉइल सेंसर जो चेंज किया मैंने इसको आपस में जोड़ूंगा, देखना वो E2 एरर वहीं से ही गायब हो जाएगा। ये और देखो टेम्परेचर आ गया ना 24 डिग्री। कभी भी ब्लू स्टार एसी हो E2 एरर आ रहा है, कुछ नहीं करना है, कॉइल सेंसर चेंज करना है आपने और आपका जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ओके मेरे भाई दोस्तों।